लातेहार छिपादोहर मंडल के जुरुहार के पचपेड़ी मैदान में चल रहे खस्सी टूर्नामेंट मैच का बतौर मुख्य अतिथि पहुंचे भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष सह पूर्व विधायक श्री हरि कृष्ण सिंह और विशिष्ट अतिथि छिपादोहर के थाना प्रभारी विश्वजीत तिवारी मुख्य रूप से उपस्थित थे। फाइनल मुकाबला चहल वर्सेस बारी चट्टान के बीच खेला गया, जिसमें चहल के खिलाड़ी अरुण सिंह ने अपने विपक्षी टीम को एक गोल मारकर अपनी टीम को विजेता साबित किया और उप विजेता बारी चट्टान टीम रहे। प्रथम पुरस्कार आज के मुख्य अतिथि हरे कृष्ण सिंह ने चहल की टीमों को बड़ा खस्सी देकर सम्मानित किया और दूसरा पुरस्कार छिपादोहर के थाना प्रभारी विश्वजीत तिवारी के हाथों वितरण किया गया। तीसरा पुरस्कार उपेंद्र सिंह खैरवार और चौथा पुरस्कार बरवाडीह के सांसद प्रतिनिधि कन्हाई प्रसाद द्वारा वितरण किया गया। रिटर्न न्यूज के लिए लातेहार से बद्री प्रसाद।